मौसम बदलते ही हल्की हल्की खांसी होना व जुकाम होना स्टार्ट हो जाता है। इसके लिए हमारा एक एक्यूप्रेशर पॉइंट होता है जो हमारे हाथ के इस तर्जनी उंगली पर होता है। हमें इस एक्यूप्रेशर पॉइंट को यहाँ से इस तरह से दबाना है, या फिर हम इस एक्यूप्रेशर स्टिक का भी यूज कर सकते हैं, या हम इस एक्यूप्रेशर स्टिक का भी यूज कर सकते हैं। इसमें हमें इस तर्जनी उंगली के यहाँ पर इस पॉइंट को अच्छे से दबाना है, जिससे हमें काफ़ी हद तक लाभ मिलेगा।